नमस्कार, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर से सुधीर कुमार ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। गाइज, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे टीवीएस अपाची RTR 160 EFI 4V VS4 ABS 2017 मॉडल बाइक के फुल वायरिंग किट के प्राइस और क्वालिटी के बारे में। गाइज, इस वायरिंग का पार्ट नंबर है NF160250। एक बार फिर से आप लोग सुन लीजिए, NF160250। गाइज, ये वायरिंग का पार्ट नंबर है। गाइज, अगर आप लोगों को ये वायरिंग चाहिए तो आप लोग इसके लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना कांटेक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। गाइज, इसमें जितने भी पिन होते हैं मैं सभी इस वीडियो में रिव्यू कर दिया हूं। आप लोग वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए इसमें क्या क्या दिया गया है। गाइज, अगर आप लोगों को ये वायरिंग किट चाहिए तो आप लोग इसके लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना कांटेक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ और इसका MRP प्राइस है लगभग 3200 रुपये। अगर आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो आप लोग इसके लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।